Assalamu alaikum everyone, welcome to this first lecture of our course, which is basically about general zoology, and the name of the course is Fundamentals of Zoology. So in this course we will be giving you an introductory outlook to the science of zoology, and ye jo hamara कोर्स है इट बेसिकली एम्स टू इंट्रोड्यूस यू गाइज अबाउट द साइंस ऑफ जूलॉजी. सो इस कोर्स को प्रोसीड करने के लिए जो हम बुक फॉलो करेंगे, दिस बुक इज़ बेसिकली कॉल्ड एज द बाइबल ऑफ जूलॉजी, और दिस इज़ इंटीग्रेटेड प्रिंसिपल्स ऑफ जूलॉजी बाय हिकमैन एंड certain other authors. So this is basically Integrated Principles of Zoology, one of the highly recommended books of zoology, well written and covering all the aspects of zoology. Getting started with the course, jo first chapter hai hamara, jo first part hai jo ki is course se zyada relate karta hai, that is Fundamentals of Zoology. So we will be starting with the first part, or obviously this is a huge book, this is a very in detailed form, but hum jo hai isme se most important aur jo basic points hain jo ki hamare ek general understanding ko cover kar sakte hain, so hum wo parts jo hai isme se cover karenge. So coming towards our first part, that is Introduction to Living Animals, and in that we proceed with our chapter number 1, which is about life, biological principles and the science of zoology. So hum zara isko aage lekar chalte hain, to ek generally ek overview hum denge about zoology as a scientific study and as a discipline, as a branch of science, and as a shortly as a study of life. Okay, so hum is course ko lekar chalenge, so we'll be basically carrying the method of reading the text, usme highlighted hum kuch portions jo hain wo discuss karenge. Obviously hum sara text read nahi kar sakte, but we will try to cherry pick the important concepts, to do away with the complexities and the basics of the course. Okay, so zoology, the scientific study of animal life, a short definition agar hum keh sakte hain, so zoology is the scientific study of animal life. This is a very basic definition. It builds on centuries of human inquiry into the animal world. Mythologies of nearly even human culture attempts to solve the mysteries of animal life and its origin. जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था, जब हम zoology को थोड़ा generally डिस्कस कर रहे थे, तो उसमें यह था कि it's not about just studying animals or just spending time with animals or looking them or watching them. This is the scientific study. और अगर हम history में जाएँ तो human life जो है, human beings start से ही जो है animals के लिए, animal world के लिए interest रखते हैं, और उसको जो है जैसा कि हमने domestication की बात की थी कि 12,000 years ago फर्स्ट डोमेस्टिकेशन वॉज डन, और एनिमल को डोमेस्टिकेट किया गया था बाई ह्यूमन्स. तो ये क्या था, इंटरेस्ट था. तो अगर हम मिथोलॉजीज़ की बात करें ह्यूमन कल्चर्स की, तो उनमें भी हमें ऐसी साइंस मिलते हैं कि जिसमें एनिमल्स, एनिमल और उसकी लाइफ की मिस्ट्रीज़ को जो है सॉल्व करने की कोशिश की गई है. हम आर्कियोलॉजी की बात करें, तो आर्कियोलॉजिकल हिस्ट्री में भी अगर हमारे पास ऐसे जो है रिमेन्स मिलते हैं सिविलाइजेशंस के, जिसके अंदर आपको एनिमल्स के पिक्चर्स और बर्ड्स के और फिशेस के और वो, सो मतलब कि एनिमल्स वर द इंटीग्रल पार्ट ऑफ द ह्यूमन लाइफ फ्रॉम प्री हिस्टोरिक टाइम्स. ठीक है, सो इसको हम आगे लेकर चलते हैं इस लेकिन
हम जब जोलॉजी की बात करते हैं, सो वी डू नॉट ओनली मीन कि एनिमल्स को जस्ट जो है उनसे प्यार करना और जो है उनको स्टडी करना, या मतलब कि उनको उनकी साइंटिफिक स्टडी करना, ठीक है, साइंटिफिक बेसिस पे, साइंटिफिक ग्राउंड्स पे. सो जोलॉजिस्ट्स नाउ कन्फ्रंट्स दीज सेम मिस्ट्रीज विद द मोस्ट एडवांस्ड मेथड्स एंड टेक्नोलॉजीज डेवलप्ड बाय ऑल ब्रांचेस ऑफ साइंस. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ये मिस्ट्रीज आज भी हैं, आज भी जो है इंसान जो है वो इस कोशिश में है कि ये एनिमल लाइफ कहाँ से ओरिजिनेट हुई, ह्यूमन लाइफ कहाँ से ओरिजिनेट हुई, ठीक है, और इसकी जो है डेप्थ में जाने के लिए हम क्या करते हैं, वो एडवांस मेथड्स और टूल्स टेक्नोलॉजीज यूज़ करते हैं जो ऑल ब्रांचेस ऑफ साइंस ने डेवलप की है. हम फिजिकल फिज़िक्स के रूल्स अप्लाई करते हैं, हम फिज़िक्स के टूल्स यूज़ करते हैं, हम केमिकल रूल्स अप्लाई करते हैं केमिस्ट्री के, ठीक है, मैथमेटिकल रूल्स आर देयर जो हम अप्लाई करते हैं, ठीक है, तो और टेक्निक्स मेथड्स सारी टेक्नोलॉजीज हम यूज़ करते हैं टू अंडरस्टैंड द कम्प्लेक्सिटी ऑफ एनिमल लाइफ. तो अच्छा, ये जो पोर्शन है हमारा, बेसिकली हम जूलॉजी के बारे में तो आगे जाके मतलब हमारा जो कोर्स है वो है ही जूलॉजी के बारे में, तो हम आगे जाएंगे, लेकिन उससे पहले हम ज़रा एक ओवरव्यू लेते हैं कि व्हाट वी विल बी स्टडीइंग इन आवर फर्स्ट पोर्शन ऑफ द लेक्चर्स. तो उसमें ये है कि कुछ फोर डिफरेंट चीज़ें हैं, हम उसे इंट्रोड्यूस करेंगे आपको, विच बेसिकली दिस चैप्टर इज़ ऑल अबाउट. सो हम स्टार्ट लेंगे कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज़ से, प्रॉपर्टीज़ ऑफ एनिमल लाइफ, ठीक है. सो उसमें है ये चैप्टर जो हमारा है फर्स्ट, दैट विल बी डीलिंग विद द फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ ऑफ एनिमल लाइफ. हम एनिमल लाइफ की प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे, ठीक है. ये चैप्टर हमारा बेस करता है फोर पोर्शंस पे, और हम कोशिश करेंगे कि ब्रीफली हम सारे पोर्शंस को टच करें और हम एक जनरल ओवरव्यू लें हमारे जूलॉजी और उसके फंडामेंटल्स के लिए, ठीक है. तो फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ ऑफ एनिमल लाइफ, तो एनिमल लाइफ जो है, हम वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट अ स्पीशीज, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर एनिमल, बट वी आर टॉकिंग अबाउट लाइफ, एनिमल लाइफ. तो उसकी फंडामेंटल बुनियादी खसूसियात क्या हैं जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि एनिमल लाइफ जो है इट्स ऑल अबाउट दैट. द मेथोडोलॉजिकल प्रिंसिपल्स, मेथोडोलॉजिकल प्रिंसिपल, मेथोडोलॉजी हम कौन सी यूज़ करते हैं इन इस एनिमल लाइफ को स्टडी करने के लिए, एज अ साइंस ऑफ, हम जब कहते हैं कि जूलॉजी इज़ द साइंटिफिक स्टडी ऑफ एनिमल लाइफ, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम कुछ मेथोडोलॉजीज़ यूज़ करें, कुछ प्रिंसिपल्स यूज़ करें, कुछ तरीके, कुछ असूल जो है वो अपनाएं उसको स्टडी करने के लिए, तो वो हम पढ़ेंगे. और फिर है टू इम्पोर्टेंट थियोरीज, कुछ इम्पोर्टेंट थियोरीज पढ़ेंगे. थियोरी क्या है फिर हम उस पर भी बात करेंगे, थियोरी क्या होती है, लॉ, हाइपोथेसिस, वो हमारे एक साइंटिफिक बीइंग साइंटिफिक स्टूडेंट ऑफ साइंस यू मस्ट नो दैट, और हम वो पढ़ेंगे. और तो इसमें हम दो इम्पोर्टेंट थियोरीज पढ़ेंगे, ठीक है. पहले थियोरीज को हम मेथोडोलॉजिकल प्रिंसिपल्स में डिस्कस करेंगे, फिर दो थियोरीज पढ़ेंगे जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है फॉर फंडामेंटल नॉलेज ऑफ जूलॉजी, दैट इज़ द थियोरी ऑफ एवोल्यूशन एंड सेकेंड इज़ द क्रोमोसोमल थियोरी ऑफ इनहेरिटेंस. तो थियोरी ऑफ एवोल्यूशन बहुत इम्पोर्टेंट है, हम इसको थोड़ा टच करेंगे आगे जाके, विच इज़ द सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशनल प्रिंसिपल ऑफ बायोलॉजी, और जो लाइफ है उसकी बहुत एक प्रिंसिपल, एक बुनियादी कॉन्सेप्ट है एवोल्यूशन, वो क्या है, इर्तिका जिसको उर्दू में कहते हैं, और इट मीन्स के अगर शॉर्टली हम इसको कहें, यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको डिस्कस भी करेंगे, लेकिन शॉर्टली हम ये कह सकते हैं कि जो लाइफ है वो किस तरह थ्रू हिस्ट्री जो है वो चेंज हुई है. आजकल जो हम एनिमल ह्यूमन और एनिमल स्पीशीज़ देख रहे हैं, तो वो ये जिस फॉर्म में है ये पहले ऐसे नहीं थे, ठीक है, ये थ्रू आउट द हिस्ट्री ऑफ टाइम ये चेंज होते रहे हैं बोथ इन स्ट्रक्चर एंड फंक्शन. तो उसको हम उस साइंस को हम कहते हैं एवोल्यूशन, ठीक है, ओके. सेकंड, द क्रोमोसोमल थियोरी ऑफ इनहेरिटेंस, बहुत इम्पोर्टेंट एक और चीज़ है कि जो एवोल्यूशन के थ्रू चेंजेस आए हैं वो क्यों आए हैं, तो उसके अंदर की क्या स्टोरी है, वो अंदर की स्टोरी है क्रोमोसोमल थियोरी ऑफ इनहेरिटेंस.
के जो भी खसूसियात चेंज होती है वक्त के साथ साथ ट्रांसफ़र होती है फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग्स, फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन, तो वो बेसिकली क्रोमोसोम और क्रोमोसोम्स के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है उसकी स्टडी है. तो वी कॉल इट क्रोमोसोमल थियरी ऑफ इनहेरिटेंस विच गाइड्स अवर स्टडी ऑफ हेरिडिटी एंड वेरिएशन इन एनिमल्स. हेरिडिटी एंड वेरिएशन हम अभी प्रॉपर्टीज़ में पढ़ेंगे. ओके, सो फंडामेंटल्स ऑफ जोलॉजी हमारा कोर्स है. सो वी विल स्टार्ट विद द फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ ऑफ लाइफ. जोलॉजी से पहले लाइक जोलॉजी क्या है? इट इज़ द स्टडी ऑफ एनिमल लाइफ. सो एनिमल लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है कि हम जनरली लाइफ की प्रॉपर्टीज़, जो फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ है, वो हमें पता होनी चाहिए. सो हम पढ़ेंगे 8 बेसिक फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ ऑफ लिविंग सिस्टम्स. तो यहाँ पे इस पैराग्राफ में जो मैंने हाईलाइट किया है ये है, डज लाइफ हैव डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज़. क्या लाइफ को हम एक डेफिनेशन दे सकते हैं कि व्हाट इज़ लाइफ? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वेरी बेसिक क्वेश्चन. वी बिगिन विद द डिफ़िकल्ट क्वेश्चन, व्हाट इज़ लाइफ? ठीक है, तो यहाँ लिखते हैं कि ऑल दो मैनी अटेम्प्ट्स हैव बीन मेड टू डिफाइन लाइफ, सिंपल डेफिनेशंस आर डूम्ड टू फेलियर. मतलब लाइफ को हमेशा से जो है डिफ़ाइन करने की कोशिश की गई है बहुत दफ़ा, लेकिन दे फेल्ड, क्योंकि लाइफ जो है क्या है, क्यों हम इसको फिक्स डेफिनेशन में नहीं ला सकते? बिकॉज जब हम सिंपल डेफिनेशन देते हैं वी लुक फॉर फिक्स्ड प्रॉपर्टीज मेंटेन्ड थ्रू आउट लाइफ हिस्ट्री. तो उसके लिए ज़रूरी है कि एक फिक्स्ड प्रॉपर्टीज़ हो जो कि लाइफ के साथ, टाइम के साथ चेंज ना हो, तब हम किसी चीज़ को सिंपल डेफिनेशन दे सकते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल न्यूटन लॉज हैं, लॉ ऑफ ग्रेविटी है, ठीक है. तो वो जब हिस्ट्री में पुराने वक्तों में जो ग्रेविटी थी फ्रॉम बिगिनिंग ऑफ द अर्थ, आजकल वही ग्रेविटी है, उसी प्रोपोर्शन, उसी रेशो के साथ चल रही है, कोई चेंज नहीं आ रहा. तो हमने उसको लॉ ऑफ ग्रेविटी एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, ठीक है. इस तरह फिजिकल लॉज हम दे सकते हैं, लेकिन लाइफ को हम इस तरह की डिफिनीशन नहीं दे सकते, बिकॉज लाइफ इज़ एवर चेंजिंग. जिस तरह हमने एवोल्यूशन की बात की, तो वो क्या है कि लाइफ फिक्स नहीं है, ये चेंज होती है, इस वजह से हम इसको डिफिनीशन भी फिक्स डिफिनीशन नहीं दे सकते. हाउ एवर द प्रॉपर्टीज़ दैट लाइफ एग्जिबिट टूडे आर वेरी डिफरेंट फ्राम दोज प्रेजेंट एट इट्स ओरिजन. तो आज लेकिन जो प्रॉपर्टीज़ है लाइफ की, वो पहले जो ओरिजन से था, ओरिजन मीन जहाँ से लाइफ शुरू हुई, तब ये प्रॉपर्टीज़ नहीं थी, ये खसूसियात नहीं थे लाइफ के अंदर जो आजकल है. सो द हिस्ट्री ऑफ लाइफ शोज एक्सटेंसिव एंड ऑन गोइंग चेंजेस विच वी कॉल्ड एवोल्यूशन. तो जो लाइफ की हिस्ट्री है उसमें चेंजेस आई है बार बार, ठीक है, विद टाइम, जिसको हम एवोल्यूशन कहते हैं, ठीक है. तो हम एवोल्यूशन हम पढ़ेंगे, लेकिन अभी हम प्रॉपर्टीज़ की तरफ जाते हैं कि लिविंग सिस्टम. तो हमने कहा कि हम लाइफ को डिफाइन तो नहीं कर सकते एक फिक्स डेफिनेशन में, लेकिन हम उसको क्या कर सकते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस कर सकते हैं कि ये प्रॉपर्टीज़ जिस एंटिटी के अंदर हो, हम उसको एनिमल कहेंगे, हम उसको बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म कहेंगे जिसमें लाइफ हो. तो लाइफ के लिए ये प्रॉपर्टीज़ होना ज़रूरी है. अच्छा, यहाँ पे कुछ जो मैंने हाईलाइट किया है पोर्शन, ये फिर आप रीड करें, थोड़ी सी इसकी एक्सप्लेनेशन है. और इसमें ये कहा गया है, अगर मैं इसमें से बेसिक पॉइंट उठाऊँ आपके लिए, तो वो ये है कि द डेफिनेशन ऑफ लाइफ मस्ट बी बेस्ड ऑन द कॉमन हिस्ट्री ऑफ लाइफ ऑन अर्थ. और इसको हम कहते हैं डिसेंट विद मॉडिफिकेशन. ये वर्ड हम एवोल्यूशन में यूज़ करेंगे. डिसेंट मीन नीचे की तरफ आना, आगे की तरफ मतलब जाना. टाइम जो है वो आ रहा है विद एवोल्यूशनरी ट्रेंड्स, जिसको हम कहते हैं, और मॉडिफिकेशन होती है टाइम के साथ साथ. तो जो एवोल्यूशनरी हिस्टोरिकल टाइम के साथ चेंजेस आई हैं लाइफ में, उसको हम डिसेंट विद मॉडिफिकेशन कहते हैं. और इसकी हमारे पास फॉसिल रिकॉर्ड्स हैं, ठीक है, जिससे हम कह सकते हैं कि जो ऑर्गेनिज़म्स हैं उनका एक कॉमन एंसेस्टर था जिससे वो एराइज हुए थे, जिससे वो उनकी जो है स्टार्टिंग हुई थी उनकी एवोल्यूशन, उसकी फाइलोजेनेटिक जो ट्रैक है लाइफ का. तो प्रिमिटिव अर्थ और उस एटमॉस्फेयर में क्या हुआ था कि हमारे पास फॉसिल रिकॉर्ड्स है. आर्कियोलॉजी में हम फॉसिल्स को पढ़ते हैं, तो उसमें आपको एनिमल के रिमेन्स मिलते हैं, डेड रिमेन्स ऑफ डेड पार्ट्स ऑफ
एनिमल पार्ट्स, जैसा कि डायनासोर हो गए, तो नो वन नो नो ह्यूमन और सिविलाइजेशन हैव विटनेस्ड डायनासोर्स, बट थ्रू फॉसिल रिकॉर्ड हमें जुरासिक पीरियड और जियोलॉजिकल टाइम स्केल हमने फाइंड किया है. तो आर्कियोलॉजी और जोलॉजी का जो बेसिक कनेक्शन है, जो हमने डिस्कस भी किया था, वो यहाँ पे भी बहुत क्लियर है. ओके, तो कमिंग टूवर्ड्स जनरल प्रॉपर्टीज़ ऑफ लिविंग सिस्टम्स, तो उसमें हम क्या ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जो एक चीज़ के अंदर मौजूद हो तो हम उसको लिविंग ऑर्गेनिज्म कह सकते हैं. तो उसमें है केमिकल यूनिकनेस, कम्प्लेक्सिटी एंड हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशन, रिप्रोडक्शन, हेरिडिटी एंड वेरिएशन, पोजिशन ऑफ अ जेनेटिक प्रोग्राम, मेटाबॉलिज्म, डिवेलपमेंट, इन्वायरमेंटल इंटरेक्शन एंड मूवमेंट. तो इसको हम वन बाई वन पढ़ेंगे, लेकिन एक अगर यहाँ पे आपको कुछ टर्म्स समझ नहीं आ रही तो आगे हम डिस्कस भी करेंगे, लेकिन इसको थोड़ा सा एक ओवरव्यू में पढ़ते हैं. तो केमिकल यूनिकनेस के वो हम चले फर्स्ट में डिस्कस करेंगे. कम्प्लेक्सिटी एंड हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशन, लाइक लाइफ इज़ नॉट सिंपल, इट इज़ कॉम्प्लेक्स. और हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशन मीन के उसमें दर्जाबंदी है. ऑर्गेनाइजेशन नज़्म व ज़ब्त को कहते हैं, नज़्म एक ख़ास नज़्म व ज़ब्त है, ठीक है, किस चीज़ में दर्जाबंदी है. और हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशन मीन के विद इन द बॉडी ऑफ अ लिविंग ऑर्गेनिज्म हमें दर्जाबंदी मिलती है कि छोटे से ज़र्रे से लेकर फिर ऑर्गन सिस्टम्स और फिर बॉडी बनती है, ठीक है. इसी तरह जब हम बड़े लेवल पे बात करते हैं तो हमें एक पॉपुलेशन है एनिमल्स की, तो उसके अंदर भी हमें क्या दर्जाबंदी मिलती है, हर किसी का अपना एक रोल है. तो इस तरह की हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशन को हम लाइफ की प्रॉपर्टी में डालते हैं. रिप्रोडक्शन अगेन वेरी इंपॉर्टेंट कि जनरेशन जो है वो आगे कैसे बढ़ती है, कि दो मेंबर्स ऑफ द सेम स्पीशीज़ मेल एंड फीमेल यूनाइट टू प्रोड्यूस न्यू ऑर्गेनिज्म, न्यू ऑफस्प्रिंग, जिसको हम हेरिडिटी और वेरिएशन कहते हैं, ठीक है. हेरिडिटी मीन विरासत और वेरिएशन मीन अनवा, ज़्यादा किस्में, ठीक है, मतलब सिमिलैरिटीज एंड डिफरेंसेस, ठीक है. पोजीशन ऑफ अ जेनेटिक प्रोग्राम, और लिविंग सिस्टम के लिए ज़रूरी कि उसके अंदर जेनेटिक प्रोग्राम हो, जीन्स हो, जेनेटिक वो हम पढ़ेंगे DNA और जीन्स क्या हैं. मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म कहते हैं वो बॉडी के अंदर वो केमिकल रिएक्शंस होते हैं जिसकी वजह से एनर्जी बनती है. तो इसका ताल्लुक फूड से है, तो लाइफ के लिए ज़रूरी है कि उसको, ऑब्वियसली इट्स ऑल अबाउट एनर्जी. अगर हम नॉन लिविंग सिस्टम्स की बात करें या लिविंग सिस्टम दोनों की, तो हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है. और एनर्जी कहाँ से आती है, फूड से. और वो फूड अंदर जो है उसके केमिकल रिएक्शंस होते हैं जो बॉडी के अंदर जाके डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस के थ्रू एनर्जी प्रोड्यूस होती है. उन सब मैकेनिज्म्स को, उन सब रिएक्शंस को हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं. डेवलपमेंट अगेन बढ़ना, उनमें तरक्की करना, ठीक है. तो डेवलपमेंट जो है बिफोर बर्थ डेवलपमेंट होती है हमारे पास, एक जाइगोट बनता है, फिर एम्ब्रियो बनता है, फिर उसमें से जो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ होती है, फिर बर्थ के बाद जो है वो ग्रोथ मज़ीद होती जाती है. और पहले जो है एक ऑर्गेनिज्म वो न्यूली बॉर्न होता है, फिर सब अडल्ट, फिर एडल्ट, इस तरह की स्टेजेस से गुजर के. तो ये सारी जो है डेवलपमेंट है. इन्वायरमेंटल इंटरेक्शन, और फिर ऑर्गेनिज्म जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म्स, एनिमल्स, प्लांट्स, वो इंटरेक्ट करते हैं इन्वायरमेंट में एक दूसरे के साथ, जिसको हम कम्युनिटी कहते हैं, पॉपुलेशन, इकोसिस्टम और इन्वायरमेंटल इंटरेक्शंस वो सब. एंड मूवमेंट, मूवमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि लिविंग सिस्टम में मूवमेंट ना हो, तो मूवमेंट के फिर वो हम उसके उसमें जाएंगे. एनी हाउ कमिंग टूवर्ड्स द फर्स्ट, दैट इज़ केमिकल यूनिकनेस. सो लिविंग सिस्टम डिमॉन्स्ट्रेट अ यूनिक एंड कॉम्प्लेक्स मॉलिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है. अच्छा, अब इसका टेक्स्ट जो है वो आप रीड कर लें, लेकिन मैं इसमें से शॉर्टली मैं आपको ये बताऊं कि यहाँ पे जो लॉजिक डिस्कस हुआ है वो ये है कि केमिकल यूनिकनेस, यूनिकनेस मीन अलग होना, डिफरेंट होना. तो क्या फ़र्क है लिविंग ऑर्गेनिज्म, लिविंग लाइफ, लिविंग सिस्टम और नॉन लिविंग सिस्टम में? तो दोनों जो है
सेम एलिमेंट्स से बनते हैं, एलिमेंट्स ऑफ पीरियोडिक टेबल। हम आपने पढ़ा है कि जो लिविंग नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वही एटम्स हैं, वही एलिमेंट्स हैं, वही फॉस्फोरस है, वही कार्बन है, वही हाइड्रोजन है, वही ऑक्सीजन है, जो कि आपको एनवायरनमेंट में नॉन लिविंग फॉर्म में नज़र आता है। लेकिन जब वो नॉन लिविंग केमिकल्स, वो नॉन लिविंग एलिमेंट्स जो है, जब कंबाइन होते हैं एक डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है, तो उसमें एक यूनिकनेस होती है और उसको हम कहते हैं कॉम्प्लेक्स एंड मॉलिकुलर, कॉम्प्लेक्स मॉलिकुलर ऑर्गेनाइजेशन। मतलब ऑर्गेनाइजेशन का मतलब यहाँ इदारा नहीं है, इदारा भी उसी सेंस में आता है कि वहाँ भी एक नज़्म व ज़ब्त होती है, लेकिन यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन मीन एक रब्त, एक नज़्म व ज़ब्त, ठीक है। तो मॉलिक्यूल्स जो है उनके अंदर एक कनेक्शन होता है, एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, एक नज़्म व ज़ब्त होता है, उसके तहत वो काम करते हैं, तो जो है वो यूनिक होते हैं। और कैसे यूनिक होते हैं कि पहले जो है लिविंग सिस्टम असेंबल लार्ज मॉलिक्यूल्स नॉन एज मैक्रो मॉलिक्यूल्स, तो छोटे एलिमेंट्स कंबाइन होकर एटम्स बनाते हैं, एटम्स से फिर माइक्रो मॉलिक्यूल्स, माइक्रो मॉलिक्यूल जो है वो छोटे मॉलिक्यूल्स, और फिर वो कंबाइन होकर मैक्रो मॉलिक्यूल्स, तो मैक्रो मॉलिक्यूल्स जो है वो फिर आके जब डिफरेंट अरेंजमेंट में कंबाइन होते हैं तो उनसे फिर हमारे पास बनता है लिविंग सिस्टम। तो यहाँ पे फोर मेजर कैटेगरीज है उन मैक्रो मॉलिक्यूल्स की जो लाइफ के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो वो है न्यूक्लिक एसिड्स, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स एंड लिपिड्स। तो ये वही जो है वही एलिमेंट्स हैं जो नॉन लिविंग में हैं, वही एटम्स हैं, वही मॉलिक्यूल्स हैं, लेकिन जब वो डिफरेंट अरेंजमेंट्स में कंबाइन हुए तो उससे लाइफ के बायोलॉजिकल मैक्रो मॉलिक्यूल्स, मैक्रो मीन बड़े मॉलिक्यूल्स, तो वो बनते हैं जिसमें न्यूक्लिक एसिड्स, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स एंड लिपिड्स हैं। तो ये हम इसके डिटेल में नहीं जाते, बायोकेमिस्ट्री अलग एक सब्जेक्ट है, लेकिन लाइफ बनती है, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म बनता है इन चार मॉलिक्यूल से, इन चार केमिकल से बनता है, ठीक है। तो देट इज़ और उसकी एक एग्जांपल क्या है कि प्रोटीन की अगर हम एग्जांपल लें तो एक प्रोटीन जो कि बनता है अमाइनो एसिड सब यूनिट्स से, प्रोटीन बनता है अमाइनो एसिड से और उसके डिफरेंट अमाइनो एसिड्स की फिर इतने हमारे पास 21 टाइप्स है और वो 21 टाइप्स ऑफ अमाइनो एसिड्स जब डिफरेंट अरेंजमेंट्स में कंबाइन होते हैं तो उससे एक बड़ी तादाद जो है वो बनती है। किस चीज़ की? डिफरेंट आपको प्रोटीन, फॉर एग्जांपल आपकी स्किन है वो डिफरेंट प्रोटीन से बनी है, आपके बोन डिफरेंट प्रोटीन से, आपकी हेयर, आपके मसल्स, आपके डिफरेंट बॉडी ऑर्गन्स डिफरेंट प्रोटीन से बने हैं, ठीक है। तो ये प्रोटीन, इतनी वेराइटी कहाँ से आती है? ये यही है केमिकल यूनिकनेस है, ठीक है। कॉम्प्लेक्सिटी एंड हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशन की हमने बात की, तो लिविंग सिस्टम्स डिमॉन्स्ट्रेट अ यूनिक एंड कॉम्प्लेक्स हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशन। तो लिविंग सिस्टम्स में क्या है कि हमारे पास एक यूनिक और कम्प्लेक्स हायरार्किकल ऑर्गेनाइजेशन है। हायरार्किकल मीन दर्जा बंदी, हमने कहा कि हर लेवल पे डिफरेंट लेवल है, जिसे हम कहते हैं कि देट इंक्लूड्स असेंडिंग ऑर्डर ऑफ कम्प्लेक्सिटी, के फ्रॉम सिंपल टू कम्प्लेक्स हमारे पास दर्जा बंदी है कि पहले बहुत सिंपल मॉलिक्यूल्स होते हैं, फिर उससे सेल बनता है, फिर उससे टिशू बनती है, टिशू से ऑर्गन बनते हैं, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनता है, ऑर्गन सिस्टम से ऑर्गेनिज्म बनता है, और फिर उससे वो हम अभी उसमें डिस्कस करें जिसको हायरार्की कहते हैं, सिंपल से लेकर कम्प्लेक्स की तरफ जाते, सादा से मुश्किल सिस्टम की तरफ हम जाते हैं, ठीक है। तो कम्प्लेक्सिटी कैसी है? मैक्रो मॉलिक्यूल्स हमने बात की कि प्रोटीन्स हैं, न्यूक्लिक एसिड्स हैं, वो सब पढ़ेंगे हम। फिर उसे सेल्स बनते हैं, सेल से ऑर्गेनिज्म बनता है, ऑर्गेनिज्म से पॉपुलेशन बनती है, और फिर वो पॉपुलेशन क्या कहलाती है? एक स्पीशीज़ कहलाती है, ठीक है। स्पीशीज़ पे हम बात करेंगे, फॉर एग्जांपल अब ह्यूमन अलग स्पीशीज़ हैं, जो हमारे पास स्नो लेपर्ड है वो एक अलग स्पीशीज़ है, जो अफ्रीकन लाइन है वो डिफरेंट स्पीशीज़ है, ठीक है। तो अ ग्रुप ऑफ सिमिलर ऑर्गेनिजम्स, उसके पर हमारे पास कुछ रूल हैं कि कौन से, हम स्पीशीज़ कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे फिर उसमें डिस्कस करेंगे। एनी हाउ, तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन, वो हायरार्की क्या है वो ज़रा इस यहाँ पे रीड करते हैं उसको। विद इन द सेल फॉर एग्जांपल मैक्रो मॉलिक्यूल्स आर कंपाउंडेड इनटू स्ट्रक्चर सच एज राइबोसोम्स। तो मैक्रो मॉलिक्यूल्स जो है
हमने पढ़ा, तो वो उससे क्या स्ट्रक्चर्स बनते हैं, उससे सब सेलुलर और सेलुलर स्ट्रक्चर्स बनते हैं, राइबोसोम्स हैं, क्रोमोसोम्स हैं, हम सेल को आगे जाके पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे सिर्फ आपको ये हायरार्की समझानी है कि मेम्ब्रेन्स बनते हैं, फिर उससे कंबाइन होके सब सेलुलर स्ट्रक्चर्स ऑर्गेनेल्स बनते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, फिर ये सेल कंबाइन टू फॉर्म टिश्यूज, टिश्यूज कंबाइन टू फॉर्म ऑर्गन्स, ऑर्गन्स कंबाइन टू फॉर्म ऑर्गन सिस्टम। ठीक है, अब सेल जो है आर द स्मॉलेस्ट यूनिट्स ऑफ बायोलॉजिकल हायरार्की। अब हम बायोलॉजिकल हायरार्की स्टार्ट करते हैं तो हम कहते हैं कि सेल से एक ऑर्गेनिज्म स्टार्ट होता है, क्योंकि सब सेल के अंदर फिर वही मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं जो नॉन लिविंग है, और जो सेल के अंदर मॉलिक्यूल्स हैं वो अलग काम नहीं कर सकते जब तक वो कंबाइन होकर एक सेल ना बनाए। तो सेल से हम स्टार्ट करते हैं कि सेल इज़ द बेसिक स्ट्रक्चर एंड फंक्शन यूनिट, जो कि सेल थियरी हम पढ़ेंगे। ठीक है, सेल थियरी आपने पहले भी मैट्रिक एफएससी में पढ़ी होगी, तो वही सेल थियरी है कि इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ बायोलॉजिकल हायरार्की दैट आर सेमी ऑटोनोमस इन दियर एबिलिटी टू कंडक्ट बेसिक फंक्शंस। तो सेल इज सेमी ऑटोनोमस, ऑटोनोमस मीन खुद मुख्तार, सेमी मीन आधा खुद मुख्तार है सेल, कि सेल कुछ जगहों पे अपना अपने आप काम कर सकता है लेकिन कुछ जगहों पे नहीं कर सकता, उसके लिए दूसरे सेल्स की ज़रूरत हो, जिसको हम टिशू कहते हैं। ठीक है, तो हम इसमें यह बात डिस्कस हुई है, और ये इसमें थोड़ी इसकी एक्सप्लेनेशन है, और वो ये है कि हम क्या करते हैं कि सेल वो बनता है वही बेसिक मॉलिक्यूल से, लेकिन उसकी अलग अपनी कोई प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ठीक है, अब फॉर एग्जांपल यहाँ पे ब्लड प्रेशर की एग्जांपल दी गई है, तो ब्लड प्रेशर जो है वो आप एक इंडिविजुअल ब्लड सेल को स्टडी करके नहीं मेजर कर सकते। ब्लड प्रेशर ब्लड सेल्स का एक कंबाइन इफ़ेक्ट है। ठीक है, कि पूरी बॉडी के अंदर जितने भी ब्लड सेल्स हैं वो एक कंबाइनली वो उनकी पंपिंग हाई हो जाती है, तो ब्लड प्रेशर जो हम मेजर करते हैं। अगर अगर अब आप कहें कि नहीं, मैं एक ब्लड सेल उठाता हूं और उसको स्टडी करता हूं तो उससे मैं ब्लड प्रेशर काउंट कर लूँगा, सो दिस इज़ इम्पॉसिबल। ठीक है, इस वजह से हम कहते हैं कि दिस इज़ सेमी ऑटोनोमस। अब ऑब्वियसली ब्लड सेल जो है वो ऑक्सीजन कैरी करता है, तो वो आप देख सकते हैं कि ब्लड सेल के अंदर ऑक्सीजन कैसे कैरी होता है, लेकिन ब्लड प्रेशर आप एक सेल को स्टडी करके नहीं मेजर कर सकते। तो ब्लड प्रेशर क्या है, दिस इज़ एन इमर्जेंट प्रॉपर्टी। इसी तरह द अपियरेंस ऑफ न्यू कैरेक्टरिस्टिक्स एट अ गिवन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इज कॉल्ड इमर्जेंस, एंड दीज कैरेक्टरिस्टिक्स आर कॉल्ड इमर्जेंट प्रॉपर्टीज़। के क्या है, हायरार्की हमने पढ़ी कि सेल का लेवल है, फिर ऑर्गन सिस्टम है, टिश्यूज़ है, तो हर लेवल पे कोई ना कोई नई प्रॉपर्टी बनती है जो कि उससे छोटे लेवल पे वो प्रॉपर्टी हमारे पास नहीं होती, वो खसूसियत नहीं होती, तो उसको हम कहते हैं इमर्जेंट। इमर्जिंग मीन उभर के आना, उभरना, कोई नई चीज़ जब आती है तो हम उसको इमर्जिंग चीज़ कहते हैं। ठीक है, तो इमर्जेंट प्रॉपर्टीज़ जो है तो वो बनते हैं, दीज प्रॉपर्टीज़ अराइज फ्राम इंटरेक्शन अमॉन्ग द कॉम्पोनेंट पार्ट्स ऑफ अ सिस्टम। तो जो लाइफ के छोटे छोटे सिस्टम्स हैं उनके कॉम्पोनेंट पार्ट्स जो है वो उनकी आपस में इंटरेक्शन से ये इमर्जेंट प्रॉपर्टीज़ बनती है। एंड डिफरेंट लेवल्स ऑफ बायोलॉजिकल हायरार्की एंड देयर पर्टिकुलर इमर्जेंट प्रॉपर्टीज़ आर बिल्ड बाई एवोल्यूशन। और ये जो हायरार्की है और ये जो इमर्जेंट प्रॉपर्टीज़ हैं ये हमारे पास एवोल्यूशन के थ्रू आती है, टाइम के साथ और डिफरेंट इन्वायरमेंट्स के साथ डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स की इमर्जिंग प्रॉपर्टीज़ आती है, और उससे फिर एवोल्यूशन आता है कि एवोल्यूशन के थ्रू वो प्रॉपर्टीज़ आगे ट्रांसमिट होती हैं। थर्ड हमारे पास है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन जो है एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी है लाइफ की, इसके यही बेसिक डिफरेंस है कि नॉन लिविंग लाइफ जो है, नॉन लिविंग मैटर जो है वो खुद को रिप्लिकेट नहीं कर सकता, खुद को आगे जो है प्रोड्यूस नहीं कर सकता, वो जितना प्रोड्यूस्ड है तो उतना ही जो है अवेलेबल है, और वो उसमें रिप्रोडक्शन की कैपेसिटी नहीं है। तो लिविंग सिस्टम्स कैन रिप्रोड्यूस देमसेल्व्स, सिंपल, जो लिविंग सिस्टम्स होते हैं वो खुद दूसरे आपस में क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं और न्यू ऑर्गेनिज्म, नए इंडिविजुअल्स बनाते हैं, इंक्रीज़ करते हैं। ठीक है, इसको हम प्रोपेगेशन भी कहते हैं। प्रोपेगेशन जब
जो स्मॉल ऑर्गेनिज्म होते हैं, लिविंग यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, वो फिर बहुत हंड्रेड मिलियंस के तादाद में वो प्रोड्यूस करते हैं, उसको हम प्रोपेगेशन कहते हैं। प्रोपेगेशन मीन बहुत बड़े तादाद में या बड़ी स्पीड के साथ प्रोड्यूस करने का हम प्रोपेगेशन कहते हैं। एनी हाउ, अगर हम बड़े एनिमल्स की बात करें, ऑर्गेनिज़म्स की बात करें, ह्यूमंस की बात करें, तो हम वो उसको हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। और लाइफ डज नॉट अराइज स्पॉन्टेनियसली बट कम्स ओनली फ्रॉम प्रायर लाइफ थ्रू रिप्रोडक्शन। तो स्पॉन्टेनियस प्रोडक्शन नहीं होती, अपने आप कोई ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस नहीं होता, बल्कि वो अपने पेरेंट्स से प्रोड्यूस होता है, विच इज़ द प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन। इसमें कुछ इस तरह की एक्सप्लेनेशन है। At each level of the biological hierarchy, living forms reproduce to generate others like themselves. मतलब अपने, और इसको हम कहते हैं कि स्पीशीज़ जो है ख़ुद को सर्वाइव करती है। एक ख़ास स्पीशीज़ है तो वो क्या करती है, अपने आप को रिप्लिकेट अपने तरह के ऑर्गेनिज़म्स प्रोड्यूस करके अपनी स्पीशीज़ को बरकरार रखती हैं। जीन्स आर रिप्लिकेटेड टू प्रोड्यूस न्यू जीन। सेल डिवाइड जीन हम पढ़ेंगे क्या है, ठीक है। जो हमारे और लिविंग ऑर्गेनिज़म्स में जो भी आपको स्ट्रक्चर और फंक्शंस नज़र आते हैं, ये बेसिकली अंदर क्रोमोसोम्स के अंदर, सेल के अंदर जीन्स जो है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो एक ख़ास किस्म का प्रोटीन बनाते हैं। फिर वो प्रोटीन आगे जाके या कोई फंक्शन परफॉर्म करता है बॉडी में, या कोई स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है। तो जीन्स से जो है नए जीन्स बनते हैं, सेल डिवाइड होता है तो नए सेल्स बनते हैं, ऑर्गेनिज़म्स प्रोड्यूस सेक्शुअली और एसेक्शुअली टू प्रोड्यूस न्यू ऑर्गेनिज़म्स। ऑर्गेनिज़म लेवल पे देखें, हर लेवल पे रिप्रोडक्शन होती है, सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ ऑर्गेनिज़म्स रिप्रोड्यूस होते हैं, जीन्स रिप्रोड्यूस होते हैं, सेल्स रिप्रोड्यूस होते हैं, डिवाइड होते हैं। ऑर्गेनिज़म्स जब सेक्शुअली और एसेक्शुअली, ये फिर उसके दो टाइप्स हैं, वो प्रोड्यूस होते हैं तो न्यू ऑर्गेनिज़म्स बनाते हैं। पॉपुलेशंस जो है वो भी रिप्रोड्यूस करते हैं, कि पॉपुलेशन, एक बड़ा पॉपुलेशन है वो डिवाइड हुआ इनटू टू पॉपुलेशंस, तो न्यू पॉपुलेशंस बनते हैं। एंड स्पीशीज़ जो है, फिर स्पीशीज़ एक ख़ास सेम पॉपुलेशन ऑफ सिमिलर इंडिविजुअल्स ऑफ ऑर्गेनिज़म्स और एनिमल्स, हम उसको स्पीशीज़ कहते हैं। सो दे मे स्प्लिट टू प्रोड्यूस न्यू स्पीशीज़ थ्रू प्रोसेस स्पीशीज़। मतलब एक स्पीशीज़ से दूसरी स्पीशीज़ बन सकती हैं, एक स्पीशीज़ के अंदर एवोल्यूशन हुई और उससे नई स्पीशीज़ बनी, जो कि एक बहुत हॉट डिबेट है एवोल्यूशन का भी, कि एवोल्यूशन को हम क्यों जो है इसको हम क्या कहते हैं, वो तनाज़ बनाते हैं। वो इस वजह से कि जो एक साइंटिस्ट, एक स्कूल ऑफ थाट ये बिलीव करता है कि ह्यूमन जो है वो एक एप्स की जो स्पीशीज़ है उससे क्या हुआ है, उसकी स्पीसीएशन हुई है, वो एक नई स्पीशीज़ बनी है, अराइज़ हुई है उन्हीं से। जबकि कुछ आधे बिलीव करते हैं कि नहीं, ये जो है उनसे अराइज़ नहीं हुई, वो अलग स्पीशीज़ हैं और ये इनकी अपनी फाइलोजेनेटिक हिस्ट्री है और स्पीसीएशन के थ्रू नहीं बने, बल्कि ये अलग एक स्पीशीज़ थी फ्राम द वेरी बिगिनिंग, जिसे हम क्रिएशनिज़म कहते हैं। और जो मोस्टली हमारे रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि ह्यूमन एज स्पीशीज़ जो है वो एराइज हुआ, ना कि किसी दूसरी स्पीशीज़ से जो है वो बना। सो रिप्रोडक्शन एट ईच ऑफ दीज लेवल शोज द कॉम्प्लीमेंट्री एंड येट अपेरेंटली कॉन्ट्रोडिक्टरी फिनोमेना ऑफ हेरिडिटी एंड वेरिएशन। तो रिप्रोडक्शन का इम्पोर्टेंट वो क्या है, आउटकम वो ये है कि अपेरेंटली कॉन्ट्रोडिक्टरी, कॉन्ट्रोडिक्टरी मतलब कि इख्तिलाफ करने वाला फिनोमेना, और वो क्या है कि एक तरफ हेरिडिटी है, हेरिडिटी मीन विरासत के जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो पेरेंट्स के, पेरेंट्स अपने जैसे ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन आपको सिर्फ सिमिलैरिटी नहीं मिलती, आपको डिफरेंसेस भी मिलता है, तो वो उसको हम वेरिएशन कहते हैं, ठीक है। तो वेरिएशन भी है जिसको हम उसको कॉन्ट्रोडिक्टरी कहते हैं। तो वेरिएशन एंड हेरिडिटी, दिस इज़ बेसिकली द कॉन्सेप्ट ऑफ रिप्रोडक्शन। और रिप्रोडक्शन के रिजल्ट में हमारे पास, जिसको हम जेनेटिक्स में डिस्कस करते हैं, द फील्ड ऑफ बायोलॉजी दैट डील्स विद द हेरिडिटी एंड वेरिएशन, फिर उसको हम जेनेटिक्स में डिस्कस करते हैं कि ये प्रॉपर्टीज़ कैसे ट्रांसफ़र होती हैं, और वो हम पढ़ेंगे। हेरिडिटी क्या है, इज़ द फेथफुल ट्रांसमिशन ऑफ ट्रेट्स फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग, यूजुअली बट नॉट नेसेसरीली ऑब्जर्व्ड एट द ऑर्गेनिज्मल लेवल। तो हेरिडिटी क्या है कि ट्रांसमिशन होती है
ट्रेट्स की, ट्रेट्स मीन करेक्टरिस्टिक्स, खसूसियात फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफ स्प्रिंग्स, और इसको आप ऑर्गेनिज्म लेवल पे देख सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप उसको ऑर्गेनिज्म में देख सकें, आप उसके कुछ प्रॉपर्टीज़ चेंजेस जो हैं वो अंदर होती है, हिडन होती है विद इन द जीन्स जेनेटिक, और कुछ जो है आप उसको देख सकते हैं, कुछ को नहीं देख सकते. वेरिएशन इज़ द प्रोडक्शन ऑफ डिफरेंस अमॉन्ग द ट्रेट्स ऑफ डिफरेंट इंडिविजुअल. ठीक है, जो ऑफस्प्रिंग होंगे, जो नए प्रोड्यूस होंगे, वो पेरेंट्स की तरह होंगे लेकिन 100% नहीं होंगे. तो जो डिफरेंस आएगा उसको हम वेरिएशन कहते हैं. इन अ रिप्रोडक्टिव प्रोसेस प्रॉपर्टीज ऑफ डिसेंडेंट्स रिजेंबल दोज ऑफ देयर पेरेंट्स टू वेरिंग डिग्री, बट यूजुअली आर नॉट आइडेंटिकल टू देम. तो ज़रूरी नहीं कि वो 100% आइडेंटिकल हो. ठीक है, इवन आइडेंटिकल ट्विन्स भी एक दूसरे की तरह नहीं होते, उनमें भी कुछ वेरिएशन होती हैं. ओके, आज की हमारी इस जो लेक्चर है प्रॉपर्टीज़ का, उसमें हम एक आखिरी प्रॉपर्टी पढ़ते हैं, फिर हम आधा लेक्चर आगे कंटिन्यू करेंगे. तो जो हमारे पास ये टोटल 8 प्रॉपर्टीज़ हैं, तो 4 हमने पढ़ लिए, तो ये फोर्थ पढ़ते हैं, फिर जो है ये आज के लिए काफ़ी हो जाएगा. तो इसमें है पोजीशन ऑफ जेनेटिक प्रोग्राम. जेनेटिक प्रोग्राम बहुत ज़रूरी है कि ऑर्गेनिजम्स के अंदर क्या हो, जो भी हम देख रहे हैं, जो भी हम चेंजेस देख रहे हैं, हमने एवोल्यूशन की बात की, हमने रिप्रोडक्शन की बात की, हमने फंक्शंस की बात की, हेरिडिटी, वेरिएशन, ये सब क्या है, ये जेनेटिक्स हैं. जैसे मैंने कहा कि अ जेनेटिक प्रोग्राम प्रोवाइड्स फिडेलिटी ऑफ इनहेरिटेंस. फिडेलिटी मीन बिलीफ, के जो हम यकीन करते हैं कि इनहेरिटेंस है. ठीक है, ऑर्गेनिज्म जब प्रोड्यूस होते हैं, बच्चे जो है वो पेरेंट्स की तरह होते हैं. ठीक है, जो एनिमल्स के अंदर भी होते हैं तो वो भी अपने पेरेंट्स की तरह सिमिलर होते हैं कुछ एक्सटेंट तक. तो ये क्या है, इसके लिए हमारे पास ज़रूरी के अंदर एक प्रोग्राम मौजूद हो, उसको हम जेनेटिक प्रोग्राम कहते हैं. ये सारा जेनेटिक्स का खेल है, ये सारा जीन्स की जो है वो एक आउटकम है. और उसके लिए हम इम्पोर्टेंट क्या है कि जिसको हम जेनेटिक मटेरियल कहते हैं, जिसको हम न्यूक्लिक एसिड कहते हैं, क्रोमेटिन कहते हैं हम उसको, जेनेटिक मटेरियल कहते हैं, क्रोमोसोम्स है, और वो बेसिकली बनते हैं, वो क्या है, डीएनए. डीएनए इज़ द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन, और वो बनता है न्यूक्लिक एसिड से. तो न्यूक्लिक एसिड्स क्या है, हम उसकी डिटेल में नहीं जाते हैं, वो फिर लंबा हो जाएगा. हम थोड़ा सा अब इसको सिंपल रखते हैं. तो जेनेटिक इंफॉर्मेशन, जेनेटिक जेनेटिक मटेरियल जो है वो बनता है डीएनए से. तो डीएनए क्या है, फॉर एनिमल्स एंड मोस्ट अदर ऑर्गेनिज्म जेनेटिक इंफॉर्मेशन इज कंटेंड इन डीएनए. डीएनए इज़ अ वेरी लॉन्ग लीनियर चेन ऑफ सब यूनिट्स कॉल्ड न्यूक्लियोटाइड्स. ठीक है, डीएनए एक धागे की तरह होता है, एक थ्रेड की तरह होता है, और उसमें सब मज़ीद छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, उसको हम न्यूक्लियोटाइड्स कहते हैं. तो वो न्यूक्लियोटाइड्स फिर आपस में जुड़ते जाते हैं और हमें उससे डीएनए मिलता है. ठीक है, ईच ऑफ विच कंटेन्स अ शुगर फॉस्फेट. अच्छा, अब डीएनए के अंदर, न्यूक्लियोटाइड्स के अंदर क्या क्या मॉलिक्यूल्स होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं, तो वो है एक शुगर फॉस्फेट, जिसको हम कहते हैं डीऑक्सीराइबोस शुगर, एक ग्रुप होता है. और जो डीएनए, हम यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, ये देखेंगे, दिस इज़ वॉटसन एंड क्रिक मॉडल. ये दो साइंटिस्ट से, वॉटसन एंड क्रिक, जिन्होंने 1953 के अंदर ये मॉडल पेश किया था कि डीएनए जो है वो ऐसे होता है, उसका थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर. तो ये क्या है, ये आप अगर लेडर देख सकते हैं, लेडर फॉर्म में जो थ्रेड है ब्लू कलर में, ये बेसिकली ये न्यूक्लियोटाइड जो राइबोस शुगर है, ये थ्रेड उससे बनता है. ठीक है, तो दो राइबोस शुगर के थ्रेड्स आपस में मिलते हैं थ्रू न्यूक्लियोटाइड बेसिस, जिसको हम कहते हैं, सॉरी, नाइट्रोजनस बेसिस, एंड वन ऑफ द फोर नाइट्रोजनस बेसिस. तो हर ये जो हमारे पास दो थ्रेड्स के बीच में कनेक्शन आपको नज़र आ रहा है, ये बेसिकली दे आर नाइट्रोजनस बेसिस, एक इस साइड पे, एक दूसरे साइड पे. और ये चार डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, वो कौन से हैं, एडेनिन, साइटोसिन, गुआनिन एंड थायमिन. इनमें से एक टाइम पे एक ही मौजूद होगा, और आपस में ये एक ख़ास सीक्वेंस में एडेनिन थायमिन के साथ ग्रुप करेगा, मैच करेगा, बॉन्ड करेगा, और गुआनिन साइटोसिन के साथ. तो इस तरह से ये डीएनए का स्ट्रक्चर बनता है, जिसको हम हेलिकल स्ट्रक्चर कहते हैं. और ये है डीएनए, इसमें कोड होता है हमारे पास, जिसको हम जेनेटिक कोड कहते हैं, सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड बेस
जो न्यूक्लियोटाइड बेसिस होते हैं, इस बेस पे हमारे पास सीक्वेंस बनता है जिसको हम नाइट्रोजनस बेस सीक्वेंस कहते हैं, और उसी सीक्वेंस से जीन बनता है और जेनेटिक कोड बनता है। वो कोड द करिस्पोंडेंस बिटवीन द सीक्वेंस ऑफ बेसिस इन डीएनए एंड द सीक्वेंस ऑफ अमाइनो एसिड्स इन अ प्रोटीन इज कॉल्ड द जेनेटिक कोड। तो इसी तरह से वो जेनेटिक कोड आगे जाके एक प्रोटीन बनाता है और उसको हम जेनेटिक कोड कहते हैं। तो जेनेटिक कोड इज़ बेसिकली द हिडन स्टोरी जो कि हमारे पास आगे जाके हेरिडिटी और वेरिएशंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। हम प्रॉपर्टीज़ को आगे लेकर चलेंगे, लेकिन फोर प्रॉपर्टीज़ हमने बेसिक पढ़ ली अबाउट लिविंग ऑर्गेनिजम्स, लाइफ के बारे में ये फोर प्रॉपर्टीज़ हैं। एट प्रॉपर्टीज़ है, आज हमने चार पढ़े, और इंशाल्लाह दैट्स इनफ फॉर टुडे। हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में और इन प्रॉपर्टीज़ को कंप्लीट करेंगे। ये हमारा आज का एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर था अबाउट जूलॉजी, एंड जूलॉजी से पहले भी हम आज ज़रा बिफोर जंपिंग इनटू जूलॉजी हमने लाइफ के प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस कर रहे हैं जो कि आगे भी ये सारे कॉन्सेप्ट्स यूज़ होंगे। तो उसमें हमने कुछ ये बेसिक प्रॉपर्टीज़ पढ़े। सो दैट्स इनफ फॉर टुडे, सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर।